सो हेलो गाइस, क्या हम YouTube पे डेली वीडियोस डाल के एक साल के अंदर अंदर एक बढ़िया सा पीसी बिल्ड कर पाएंगे? सो गाइस, इसी क्वेश्चन को लेके मेरे मन में बहुत सारे सवाल उठ रहे थे, जो कि मैं कल से वीडियो डालना शुरू करूँगा। तो गाइस चलो देखते हैं 365 डेज़ के अंदर क्या हम लोग एक पीसी बिल्ड कर पाते हैं कि नहीं, वो भी यूट्यूब की तरफ से। तो जो करना है वो आप लोगों के पास है। तो चलिए मिलते हैं कल से।